हेलो गाइस, मैं हूं बाटू और आप देख रहे हैं इंडियंस बाटू ब्लॉग्स। आज से अभी रात के 9 बज रहे। अभी खोले मैंने यूट्यूब चैनल। पता नहीं कितने दिन वीडियो दे पाऊँगा या बना पाऊँगा। तो ये सबसे पहले वीडियो ये मेरे यूट्यूब चैनल पे अभी डालूँगा, तो सब्सक्राइब कर दीजिए और फॉलो बटन को दबा दीजिएगा। डेली गांव वालों को सबको मौका मिलेगा काम करने का, कुछ भी काम कर सारे आगे वीडियो डालने की कोशिश करूँगा। तो लाइक कर दीजिए, फॉलो कर दीजिए। फॉलो नहीं, लाइक शेयर कमेंट।